बेटा, मैं आज तक हेलीकॉप्टर पे नहीं बैठी। जा मेरे लिए हेलीकॉप्टर ले आ। जाता हूँ माँ। आज पहली बार मेरी माँ ने कोई अच्छा काम बताया है। आज तो हेलीकॉप्टर जरूर लाऊंगा। मेरी माँ खुश हो जाएगी। बंदर के सिक्स पैक दिखाई देंगे। मुझे हेलीकॉप्टर लेना है। 1 करोड़ का है। लो। लागे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लागे माफिया। माँ जल्दी बाहर आओ, मैं हेलीकॉप्टर ले आया। तू तो मेरा प्यारा बेटा है।